नमस्कार दोस्तों। वन स्टार फ्रिज का क्या मतलब होता है? देखिए, फ्रिज में दोस्तों 5 स्टार होते हैं, 1 2 3 4 5। तो ये 1 स्टार यानी कि ये सबसे शुरुआती और बेसिक लेवल का फ्रिज है। तो दोस्तों, 1 स्टार फ्रिज का मतलब होता है कि यहाँ पर आप देखिए, एनुअल एनर्जी एफिशिएंसी कंजम्पशन कितना है? 215 यूनिट पर ईयर। तो 1 स्टार फ्रिज है, इसका कीमत 2 स्टार, 3 स्टार, 4 स्टार, 5 स्टार थोड़ा सा कम होगा। और जितना कम स्टार होगा, बिजली खपत उतनी ज़्यादा होगी। ठीक है, आप कोई भी सामान खरीदिए, टीवी हो, कूलर हो, फ्रिज हो, कुछ भी। यहाँ पर ये फ्रिज का मैं आपको एग्जांपल देकर के बता रहा हूँ। तो ये 1 स्टार है। तो 1 स्टार का मतलब है कि ये सबसे स्टार्टिंग का स्टार है और इसमें बिजली की खपत ज़्यादा होगी। देखिए यहाँ पर 215 यूनिट पर ईयर आपका यह बिजली की खपत होगी। अगर ये सेकंड 2 स्टार होता या 3 स्टार होता तो बिजली की कंजप्शन 215 से नीचे होती, कम होती। तो 1 स्टार फ्रिज का मतलब है कि ये सबसे ज़्यादा बिजली खर्च करता है और ये थोड़ा सा कम एफिशिएंट होता है। ठीक है।